अस्सलाम वालेकुम गाइज़, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। दिस इज़ मी फरी व्लॉग। तो गाइज़ आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा व्लॉग लेके आई हूँ। ये छोटे बड़े सभी देख सकते हैं, ख़ास तौर पे ये बच्चों के लिए है। और सारे जल्दी से अपने काम ख़त्म करो और बैठ जाओ मेरा व्लॉग देखने के लिए, जो कि बहुत मज़े का होने वाला है। पूरा एंड तक देखना है, छोड़ना नहीं, हिलना नहीं यहाँ से अब, जब तक मेरा व्लॉग ख़त्म नहीं होना। तो गाइज़ आप सोच रहे होंगे कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, तो हम लोग जा रहे हैं फ़न दुनिया। टाइटल देख के आपको पता चल जाएगा। और गाइज़ हमने ली है न्यू गाड़ी, जो कि है बहुत ही प्यारी सी, और इसके ऊपर पड़ी है अभी डस्ट, जिससे ये लग नहीं रही प्यारी सी क्योंकि बहुत गंदी हुई है। आंधी चली थी जिसकी वजह से गाड़ी बहुत गंदी लग रही है, डस्ट पड़ी है बारिश की वजह से, वो बुरा हाल है उसका। लेकिन ये न्यू गाड़ी है तो आज मैं गाड़ी भी चलाऊँगी, वो भी आपको दिखाती हूँ जब चलाऊँगी। और ये कौन सी गाड़ी थी? यालस गाड़ी है, जो कि बहुत प्यारी है, बहुत ईज़ी है, कंफर्टेबल, जो कि मतलब मुझे लगता है हर कोई इसको ईज़िली सीख सकता है। कोई भी लड़की सीखना चाहे तो वो सीख सकती है। मैं भी इसको ज़रूर सीखूँगी। अभी मैं चलाती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ और फ़न दुनिया के नज़ारे भी दिखाती हूँ। फ़न दुनिया मतलब बहुत ही मज़ा आ रहा है यहाँ पे। इस आज मैं आप लोगों का मतलब दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने इतनी जल्दी, मतलब 100 होने के बाद आपने फ़ौरन जल्दी से मेरे ज़्यादा से ज़्यादा वो सब्सक्राइब होते जा रहे हैं, अपने आप ही होते जा रहे हैं, पता ही नहीं चल रहा क्या हो रहा है। और इसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और यहाँ फाइनली हम फ़न दुनिया पहुँच चुके हैं और यहाँ पे अब गाड़ी चलाने की मेरी बारी आने वाली है। मैं चलाती हूँ तो फिर आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ पे गाड़ी हम देख रहे हैं, कोई थोड़ी-सी मतलब जगह हो जहाँ पे गाड़ी चला सकें, ईज़िली खुली सी जगह हो, तो यहाँ साइड पे भी गाड़ी लगाते हैं। फिर मेरे लिए जगह देखते हैं, क्योंकि मुझे अभी उस तरह की चलानी नहीं आती, इसलिए तो मैं तो सीख रही हूँ, तो इसलिए जहाँ पे रश कम हो वहाँ पे ईज़िली चला सकती हूँ। रश होगा तो वहाँ नहीं चला सकूँगी, मुश्किल होगा मेरे लिए। बच्चों, अगर आप लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो बैठ चुकी हैं फाइनली मैं अपनी सीट पे और चलाते हैं, देखते हैं अब इनको घर पहुँचाती हूँ या कहीं और पहुँचाती हूँ बैठ चुकी हूँ मैं और अब चलाना स्टार्ट करते हैं। ये थोड़ी मतलब डिफरेंट है, पहले जो गाड़ी थी हमारी वो दूसरी है, वो चलाना और तरह का, मतलब उसके गियर वगैरह लगाने पड़ते हैं और इसके नहीं थे लगाने पड़ते। और ये ज़बरदस्त गाड़ी है। मुझे तो गियर लगाना वैसे भी इतना मुश्किल लगता था, शुक्र है कि इसमें वो नहीं था। इसमें है लेकिन वो दूसरा सिस्टम है, मतलब बार-बार नहीं, उसको यूँ-यूँ नहीं करना पड़ता, हाथ से चलाना पड़ता है। और यहाँ पे अब मैं गाड़ी मोड़ रही हूँ, ये आप देख सकते हैं। गाइस मुझे गाड़ी चलाने का इस कदर शौक है ना, लेकिन हम मतलब टाइम शॉर्ट होने की वजह से हस्बैंड के पास टाइम नहीं होता कि मुझे लेके जाएँ और सिखा सकें। और जब बाहर जाते हैं थोड़ी बहुत चलाती हूँ, वो अगले टाइम तक मुझे भूल जाती है इतनी सी आती है फिर भूल जाती है। लेकिन थोड़ी-सी जितनी सी सिखाई है वो मुझे भूलती नहीं, वो मुझे पक्की याद हो गई है, जैसे मुझे किसी ने सबक याद करवाया। अब मैं उतर गई थी, अपनी सीट पे आ गई थी, हस्बैंड कह रहे थे कहीं और ना पहुँचा देना, इसलिए गाड़ी मैं खुद चलाता हूँ, अभी भी थोड़ी मुश्किल लग रही थी। और अब हम उतर चुके हैं गाड़ी से और अब हम यहाँ पे घूमते फिरते हैं, थोड़ा-सा एंजॉय करते हैं और साथ-साथ आपको भी एंजॉय करवाते हैं। मौसम अच्छा था तो इसलिए हमने इज़िली घूम फिर लिया था, गर्मी होती तो घूमा फिरा नहीं था जाना, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई जिसकी वजह से बाहर निकलना मुश्किल होता है। गाड़ी से दिल करता है गाड़ी में बैठे रहें। और गाड़ी की हालत भी मैंने आपको दिखाती हूँ किस तरह, मतलब किस कदर ऊपर डस्ट पड़ी हुई है, बहुत ही बुरा हाल था। पहले तो हम बाहर घूमते फिरते हैं, फिर अंदर जाते हैं, तो फिर आपको साथ-साथ वो भी दिखाते हैं। बात की समझ नहीं आई, मैंने इतने व्लॉग बना लिए हैं, लेकिन ये जो बीच में स्क्रीन छोटी-सी हो जाती है ना, इस पे मुझे चढ़ गुस्सा जाता है, पता नहीं ये क्या मसला है मेरे मोबाइल को। मैं आपको घर बैठे ही फ़न दुनिया की सैर करवा रही हूँ, कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं, घर बैठे हैं और आराम से मेरा व्लॉग देखें और समझें कि हमने घूम फिर लिया है, हर जगह घूम फिर आए हैं। और अब ये देख सकते हैं गार्ड खड़े हैं यहाँ पे। अब हम सिक्योरिटी गार्ड वही, तो अब हम लोग लेते हैं यहाँ से टिकटें वगैरह और अंदर जाते हैं। फिर अंदर देखते हैं कौन कौन से झूले हैं, क्या क्या है, वो भी आपको साथ साथ दिखाती हूँ। पहले मैं बहुत दफ़ा आई हूँ, लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए व्लॉग बनाया, आप लोगों को भी दिखाना था। एंट्री मिल चुकी है हमें, हम एंटर हो गए थे अंदर, मतलब टिकटें वगैरह ले ली थी। अब अंदर जा रहे हैं और अंदर जाके दिखाती हूँ क्या क्या नज़ारे हैं। गो गाइस, अंदर ये देख सकते हैं बच्चों के लिए प्यारे-प्यारे से झूले हैं और ये देख सकते हैं ये बोट वाला झूला है और नीचे इसके पानी था, ये बहुत प्यारा मुझे लग रहा था। तो दिल चाह रहा था मैं खुद भी बैठूँ, लेकिन ये बच्चों का था। हो सकता है अगर कहते तो हम लोग भी बैठ सकते थे, लेकिन हमने ट्राई नहीं की। ये बड़ी-सी बच्ची बैठी हुई, मैं बैठ सकती, मैं बहुत बड़ी हूँ। छोटी-सी तो हूँ, बैठ सकती थी आराम से इज़िली। एक कलर है और पानी कितना प्यारा लग रहा है। और अब ये हवा में उड़ रहा है एरोप्लेन ये उड़ने वाले थे। ये भी मज़े का है, बच्चों के लिए मुझे लगता है ज़्यादा बच्चों को मज़ा आएगा मेरा व्लॉग देखने का, बड़ों का नहीं इतना आएगा।
और ये भी एक झूला था, ये मुझे लग रहा था कि वो बलून से बने उसके अंदर बैठना, लेकिन नहीं, वो नीचे उसका अलहदा से बना हुआ था, सीट बनी हुई थी बैठने के लिए। और ये एरिया था ट्रेन वाला, यहाँ पे ट्रेन चलती है। ट्रेन पता नहीं अभी कहाँ गई हुई थी, रुकी हुई थी यहाँ, पता नहीं मुझे कहाँ गई है। और मैं उसका वेट कर रही थी, गई हुई कहीं के, इधर ही खड़ी है, नहीं वो सामने खड़ी है, हाँ देख सकते हैं। अब ये दूसरा एरिया मतलब आगे यहाँ पे हॉरर मूवी देखने के लिए हम एंटर हो गए थे अंदर, कि जाके मूवी देखते हैं। लेकिन हम जैसे ही एंटर हुए अंदर, हमें समझ नहीं थी आ रही पहले मूवी कौन सी देखें। तो फिर जब अंदर एंटर हुए, फिर हमने सोचा कि कोई जो पहले देखी वो नहीं देखेंगे, कोई मतलब मुख्तलिफ सी देखेंगे, कोई न्यू वाली। तो वो जो लगी हुई थी पहले से वहाँ पे, वो हमने सारी देखी हुई थी, इसलिए हमने यहाँ पे सोचा कि मूवी क्या देखनी है, इसको कैंसिल करते हैं। तो कुछ बाहर चलते हैं, बाहर जाके कुछ और एंजॉय करते हैं, कुछ खाते पीते हैं, भूख भी लग चुकी थी। खाना वैसे से हमने खा लिया हुआ था, खाना शाना तो हमने खाना नहीं था, वैसे बाहर घूमना फिरना था। और गाड़ी में घूमना था, गाड़ी में मज़ा आ रहा था वैसे, मतलब गर्म हवा थी बाहर। यहाँ पे अब हम लोग आ गए थे बाहर, क्योंकि वो कैंसिल हो गया था मूवी देखना, क्योंकि वो हमने सारी देखी हुई थी पहले की। दिल तो मेरा वो चाह रहा था, लेकिन मुझे मतलब अब मज़ा आता फ़न दुनिया में बस ये मूवी देखने का, लेकिन यहाँ पे वो जब देखी हुई थी फिर देखने का क्या फ़ायदा। इसलिए हम यहाँ से बाहर निकल चुके थे, ये आप देख सकते हैं। और अब मैं आपको ये एरिया दिखाती हूँ। यहाँ पे ना ये बोट है, ये जो काफ़ी ऊंचाई से नीचे पानी में गिरती है, यहाँ इसमें मैं बैठी हुई हूँ। ये बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, दोनों के लिए थी। यहाँ पे मैं बैठी हुई थी, ये बहुत मज़े का है। और यहाँ पे मैंने अभी पिक्स वीडियोज़ वगैरह बनवाई है अपनी, और आज साथ साथ आप लोगों के लिए वीडियोज़ बना रही, ताकि आप लोग भी देखें और एंजॉय करें। तो ये देख सकते हैं पानी, पता नहीं ये स्क्रीन जब छोटी होती है मुझे इस पे इतना गुस्सा चढ़ता है, ये क्यों ऐसे होती है। सारे लोग ही तो ऐसे मोबाइल पकड़ते हैं, मैं भी ऐसे ही पकड़ती हूँ। मैंने एक ही डायरेक्शन में मोबाइल पकड़ा था, फिर भी मोबाइल में कोई मसला हो जाता है। और ये देखते हैं गाइस, वो आई बोर्ड नीचे और पानी में ऐसे गिरती है ये ऊपर से आगे नीचे। एक दफ़ा दिल को कुछ हो जाता है दिल हिल जाता है अपनी जगह से इधर उधर हो जाता है कि क्या सीन बना है। गाइस आपको हमारी गाड़ी पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा हमारी गाड़ी कैसी लगी। चाहे गंदी है लेकिन है बहुत प्यारी है, फर्स्ट क्लास है, और चलाने में भी इजी और ज़बरदस्त है। ये देखें, ये कप वाला झूला है, ये भी कितना प्यारा था। बच्चों को तो सही बात है मज़े हैं, छोटे होते हैं, इंसान को छोटा ही रहना चाहिए, कोई बड़ा नहीं होना चाहिए छोटा तो बहुत मज़े आते हैं। ये देखें, ये आपको मैं कह रही थी ना, ये ऊपर बलून वाला, ये नीचे से अलग है, ये भी प्यारा बना हुआ है। अब हम लोग सोच रहे थे कि निकलते हैं यहाँ से, और अब कुछ खाना पीने का सोच रहे थे कि क्या खाएं। हाँ तो गाइस अगर आप लोगों में किसी ने ईद की शॉपिंग कर ली है, नहीं की, तो वो भी आप लोगों में से शेयर कर सकते हैं, क्यों मैं ऐसे कह रही हूँ जैसे मैंने आपको ईद के कपड़े लेके देने हैं वैसे ही मतलब आपस में हम लोग बात तो कर सकते हैं ना, किसने लिया किसने नहीं लिया। आप कह रहे होगे एक व्लॉग बनाती हो गायब हो जाती है, तो वो लोग कुछ हो अपलोड करने के लिए तो करूँ ना। जब कहीं जाती हूँ वीडियोज़ वगैरह बनाती हूँ, तो फिर मैं आपके लिए ही मतलब आप लोगों के लिए बनाती हूँ, फिर मैं उसको एडिट करके तो फिर जल्दी से पोस्ट कर देती हूँ। मैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगाती, जब मेरे पास वीडियोज़ हो ना, तो मुझे ये था बस जल्दी जल्दी इसको व्लॉग को एडिट करूँ और आप लोगों को मतलब पोस्ट कर दूँ, आप लोग देख सकें। अब हम लोगों ने घूम फिर लिया था, गाड़ी में बैठ चुके थे, अब हम निकलते हैं कुछ वो जो मैंने बताया था खाने पीने के लिए, तो वो खाते हैं, तो साथ साथ दिखाते हैं आपको। मैं आपको यहाँ पे एक बात बताऊँ, यहाँ पे ना वो तरकी आइसक्रीम होती है ना, वो थी। वो जैसे वो करते हैं, वो स्टिक के साथ ऐसे ऐसे घुमाते हैं, थोड़ा तंग करते हैं और फिर आइसक्रीम देते हैं खाने के लिए इतना टाइम लगा के। तो हम लोगों ने सोचा कि ये खाते हैं, लेकिन हम लोगों ने ली इसलिए ली क्योंकि हमने पहले इसको ट्राई नहीं किया कि ये वाकई कुछ मज़े की भी है, कि बस वो यूं यूं करते रहते हैं स्टिक के साथ और नचाते रहते हैं, पता नहीं मज़े की है कि नहीं। इसलिए हमने ये सोचा कि ये नहीं खाते, कहीं और से खाते हैं। तो फिर हमने यहाँ से नहीं ली, हालाँकि वो खड़े भी हुए थे हम लोग, लेकिन जब हमने देखा कि एक तो हस्बैंड कह रहे थे कि वो इतनी देर तंग करते हैं, तो इतना टाइम नहीं है हमारे पास, हमें आगे जाना था कहीं दोस्तों के साथ, तो इसलिए फिर हम यहाँ से निकले। तो फिर आप कहीं और से खाते हैं, यहाँ से खाते हैं, फिर आपको भी दिखाती हूँ कहाँ से खाते हैं अभी तो पहुँचते हैं तो फिर दिखाते हैं। अभी घर की सफाइयाँ कर रही हूँ और मैं व्लॉग की एडिट कर रही हूँ व्लॉग। मैं सोचा पहले ये कर लूँ काम, फिर घर के काम तो होते रहते हैं, ये काम ज़रूरी है। आप लोग इंतज़ार कर रहे होंगे कहाँ गायब हो गई है लड़की, आजकल नज़र नहीं आ रही, तो मैंने सोचा पहले व्लॉग बनाते हैं, फिर काम शाम करते हैं, फिर उसके बाद ही खाना बनाऊँगी। अभी ये वाला काम ज़रूरी है सबसे ज़्यादा, तो ये करते हैं।
अच्छा तो गाइज़ अब मैं आपको एक प्यारा सा सॉन्ग सुनाती हूँ। सॉन्ग सुनते हैं और उसको एन्जॉय करते हैं। पसंद आया होगा नहीं भी आया तो मेरे पास अभी यही था, यही हमने सुने थे गाड़ी में। तो चलें अब यहाँ पे हम फाइनली बाहर फन दुनिया से बाहर आ गए हैं, तो इसको यहाँ पे फाइनली गाइस हम यहाँ से निकल गए थे। यहाँ पे हमने किया बाय बाय फन दुनिया को और अब अपनी दूसरी जगह पे जाते हैं, तो फिर पहुँच के तो वो दिखाती हूँ आपको। फाइनली हम पहुँच चुके थे और अब हम ये आइसक्रीम वाला आ गया था। यहाँ से हम बाहर नहीं खाएंगे, हम अंदर जाएंगे तो फिर अंदर खाते हैं सुकून से। मैं आपको दिखाती हूँ कौन से हम मतलब क्या लेते हैं। तो आइसक्रीम लेते हैं, शेक लेते हैं, क्या लेते हैं वो आपको साथ साथ देखते जाएं, आपको पता चल जाएगा। यहाँ देखें गाइस कितने प्यारे बलून है। सही बात है, बच्चों के बहुत मज़े हैं चाहे उनको पता नहीं होता चीज़ों का, लेकिन मज़े उनके ही हैं। और चीज़ आसानी से मिल भी जाती है आसानी से खैर हमें भी मिल जाती है, लेकिन बच्चों को ज़्यादा जल्दी वो रो रो के ले लेते हैं बस चीज़। अब यहाँ से हम निकलते हैं गाड़ी से और मेरे लिए दरवाज़ा भी इस बच्चे ने खोला है। ये सामने खड़ा था, बुक्स लेके गया था मुझसे ख़रीदने। तो बुक्स मैंने ख़रीदी नहीं, मुझे चाहिए नहीं थी, तो फिर मैंने उसको पैसे दिए और अब साथ हम जा रहे थे, अंदर एंटर हो गए थे और अंदर एंटर होके खाते हैं। अब जो भी लेना है वो आप कहेंगे बाबा यही कह रही है, खाना खाती है कुछ नहीं। अंदर एंटर हो गए तो खाऊंगी ना। यहाँ पे आप दे सेलेक्ट कर रहे थे कौन सी आइसक्रीम खाएं। आप सोच रहे होंगे जैसे खाना नहीं खाया, तो खाने का मैंने आपको बताया कि खाना हमने घर खा लिया था। ये अचानक से हमारा प्रोग्राम बना था बाहर आने का हस्बैंड ने, तो गाड़ी लेके आए तो कहते चलो अब घूमने फिरने जाते हैं। तो इसलिए हम फटाफट से रेडी शेडी हुए, बाय वगैरह ही पहने, हमने कपड़े भी जो पहले घर में पहने थे वही पहने हुए, मतलब पहने हुए थे ये नहीं कि नहीं पहने हुए थे। और फटाफट से रेडी शेडी हुए तो यहाँ पे आ गए अब आइसक्रीम खाने। यहाँ आप देख सकते हैं, अभी हमने सोचा कि आइसक्रीम ये सुंदर से ये कह रहे थे, लेकिन हमने ये नहीं खाई। हमने ये आइसक्रीम ये शेक होता है ना, ये पिया था। और अभी हम वेट कर रहे थे, वो भी आया नहीं था, तो ये फाइनली ये आ चुका है। ये मेरा था मैंगो सुंदस का कुल्फ़ा था और इनका था पता नहीं कौन सा वाला, इनका मुझे भूल गया, लेकिन सारे बहुत मज़े के थे। सबसे मज़े के सुंदस का था कुल्फ़ा। और अब हमने खा भी लिया था और यहाँ पे आया था गजरों वाला, सामने गजरे मैंने लिया नहीं। और अब हम जा रहे थे घर, फाइनली हम घर पहुँच चुके थे, गाड़ी से निकलते हैं। और यहाँ पे मैं अपने ब्लॉग का करती हूँ डी एंड। ब्लॉग पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब करके तो वहाँ याद रखिएगा। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अपना बहुत ख्याल रखिएगा और आप सबको मेरे बहुत सारा प्यार।